आपका गिफ्ट। थैंक यू पापा। तो दोस्तों मेरे पापा ने मेरे को अलार्म घड़ी की गिफ्ट दी है और जो मेरे को पापा ने दिलाई है। मैं बहुत बार से प्रॉमिस कर रहा था लेकिन फाइनली पापा ने मुझे दिला दी है। अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, देखते हैं पापा मेरे लिए कैसी लाई है। चलो मैं अनबॉक्सिंग करके देखता हूँ। और ये है पूरी अलार्म क्लॉक की, ये अलार्म क्लॉक। दोस्तों मैं इसकी सैनिटाइज करूँ। अब चलो अनबॉक्सिंग करके देखिए कैसे लाई। तो गाइस आप देख सकते हैं पापा मेरे लिए अलार्म क्लॉक ले आए हैं। आज बहुत अच्छी अलार्म क्लॉक लाई है। मेरी बैटरी इसमें पहले से लगी हुई है। अब इसमें कहीं का भी अलार्म सेट कर दे ना, वैसे कर देंगे तो अलार्म बज जाएगा। यहाँ का अलार्म सेट कर और करो। बंद हो। देखिए दोस्तों मेरे पापा कितने अच्छे अलार्म घड़ी लाए। और देखो पीछे से टाइम सेट करने वाले के लिए ऐसे चाहिए होता है। और देखो ये जो छोटी सी जो सिल्वर कलर की सुइयां है अलार्म सेट करने की होती है। तो दोस्तों इस अगर छोटी सुई और हैंड में करेंगे तो देखना। अब देखना इस बटन को दबा दो। मैंने तो इसको बंद कर रखा था। देखो सुबह 6 बजे के लिए मैं 6 बजे तक इसको सेट करके रखता हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिए।